देखो बच्चों, तो ये हमारा हेलीकॉप्टर है। अब इसकी नट लगा दी है। अब इसका पंख भी हम अटैच करेंगे। चलो चलो इसको अटैच कर लेते हैं। ऐसे करके ये नट अटैच होगी। ये हो गई है। अब इसकी पंखुड़ी को भी हम लगा सकते हैं। देखो बच्चों, पहले हम इसके पंखुड़ी को लगाएंगे, फिर इस नट को हम इसकी मदद से अटैच करेंगे। ये देखो बच्चों। अब देखो बच्चों, इसका एक नट गायब है। चलो हम इसको भी लगा देते हैं। देखो बच्चों, ये ऐसे लगेगा। ऐसे लगेगा और ये पंखुड़ी भी यहाँ लगती है बच्चों। देखो बच्चों, इसको हमने लगा दिया। अब इसकी नट को भी हम अटैच करेंगे। इस तरीके से हम इसको भी लगाएंगे और इसको भी हम लगाएंगे बच्चों। ठीक है। अब हमारा हेलीकॉप्टर पूरी तरीके से तैयार है। अब ये हमारी तोप का हिस्सा टूट चुका है। चलो इसको भी अटैच कर देती हूँ। चलो भाई, जल्दी से अटैच हो जाओ। ये देखो बच्चों, ये पूरी तरीके से अटैच हो चुकी है। अब ये हवाई जहाज है, बोट। चलो अब इसको भी हम अटैच करेंगे, पर मुझे समझ नहीं आ रहा है कि इसको कहाँ अटैच करना है। यहाँ करना। देखो बच्चों, हमारी मोस्टर गाड़ी और टोयोटो टॉय कहाँ जा रहा है। चलो चलो अब हम आगे चलते हैं इसको लेके। वैसे तुम कहाँ जा रहे हो? मुझे आगे जाना है, खबर मिली है कि वहाँ कुछ है। चलो मैं भी आता हूँ। अरे अरे अरे, हमारी आर्मी गाड़ी यहाँ क्या कर रही है? चलो चलो इसको भी साथ में लेके चलते हैं। हाँ चलो चलो, तीनों चलते हैं। चलो। ओ, मैं यहाँ पहुँच गई। मैं भी आ रहा हूँ, बस आ ही गया। ओ, तो यहाँ कुछ है। ओ देखो बच्चों, इतनी अच्छी बॉल। और वो क्या है? अरे वो तो एक गाड़ी लगती है। देखो तो ये कोई गाड़ी लगती है। यहाँ पे कुछ सामान है। अरे अरे, आगे क्यों नहीं जा पा रहा हूँ? आगे भी कुछ है। चलो चलो हम इनकी मदद करते हैं बच्चों। चलो चलो, यहाँ पे कुछ है, निकालते हैं। देखो बच्चों, ओ हो, यहाँ पे तो कार है, कितनी अच्छी है। इसको लोड करने के लिए हमें कुछ ट्रक की ज़रूरत पड़ेगी। देखो देखो बच्चों, ट्रक आ रहा है। अरे ट्रक जी रुको। हाँ चलो चलो, अब तुम्हारे साथ ही चलता हूँ। अरे हम घूमने नहीं जा रहे हैं, तो क्या करने जा रहे हो? ओ अच्छा, गाड़ी को लोड करना है। चलो चलो पीछे आता हूँ। ये हमारी ट्रक भी यहाँ आ गई। चलो बच्चों, अब हम इसको इसमें लोड कर लेते हैं। अब आगे देखते हैं हमें क्या मिलता है। चलो। अरे वाह, देखो तो बच्चों, इतनी अच्छी लंबरगिनी कार। इसको भी हम लोड कर देते हैं। देखो बच्चों, ये भी कितनी अच्छी है। अरे वाह, इतनी सारी कार हो गई। अरे अरे जाओ मत, कुछ है, एक और है। अरे वाह, पर ये किसकी हो सकती है बच्चों? हमें नहीं पता। पता नहीं किसकी कारें हैं। चलो अब हमें इसको निकालने के लिए जेसीबी की ज़रूरत पड़ेगी। हम इस बॉल को भी ले जाते हैं। कितनी सुंदर बॉल है। मैं जेसीबी को बुला के लाती हूँ। हाँ हाँ जाओ, मैं साइड में खड़ी हो जाती हूँ और मैं इधर खड़ा रहता हूँ।
जेसीबी आ गई। देखो बच्चों, इतनी अच्छी जेसीबी। चलो। अरे देखो तो, जेसीबी ने कितना सारा मिट्टी रख दी। चलो इसको खाली करते हैं। चलो अब इसको इसमें लोड करना पड़ेगा। जेसीबी की मदद करी हम लोगों ने। ये देखो। चलो। अब इसको इसमें डाल देते हैं। थैंक यू जेसीबी। थैंक यू जेसीबी, हमने इसको इसमें लोड कर लिया। चलो अब हम इसको यहाँ पे इसको अटैच कर देते हैं। तो देखो बच्चों, हमने हमारी बोट को भी तैयार कर दिया और हमारे हेलीकॉप्टर को भी तैयार करा और हमने हमारी तोप को भी तैयार करा। देखो बच्चों, इस टूल की मदद से हमने इन सबको लगा दिया है। चलो अब आगे चलते हैं।